सभी बंधुओं को मेरा सादर नमस्कार। पिछली वीडियो में एक कमेंट आया था महाराजगंज से श्याम कृष्ण पाठक भाई का। उनके पिताजी के फेफड़े में पानी पहुंच गया है। मुझे लगता है कि उनकी उम्र अप्रॉक्सीमेट 60 या 65 होनी चाहिए। फेफड़े में पानी पहुंच गया है और अगर आप मेडिकल ट्रीटमेंट ले रहे हैं तो निश्चित रूप से पानी तो तुरंत आप निकलवाएंगे। पानी आप तुरंत निकलवा दीजिए। अब आगामी इसके बाद जो उसकी रिपेयरिंग करनी है फेफड़े की, असल में फेफड़े में जो पानी होता है वो पानी नहीं पहुंचता है, वो पतला कफ होता है। फेफड़े में से उस कफ को निकालना आवश्यक होता है। फेफड़े से कफ निकालने के लिए मैं 2-3 घरेलू चीज़ें बता दे रही हूँ, आसानी से मिल जाएंगी। इमली के पेड़ सब जगह होते हैं और मुझे लगता है कि गोरखपुर महाराजगंज साइड में ज़्यादा ही है इमली के पेड़। आप एक मुट्ठी इमली का पत्ता ले लीजिए। श्याम भाई, अगर आप बात मेरी सुन रहे हो तो अगर बाद में देखें तब भी आप एक मुट्ठी इमली का पत्ता ले लीजिए। उस पत्ते को अच्छी तरह से उबाल लीजिए, करीब 2 गिलास पानी में। अब वो इमली के पत्ते का काढ़ा तैयार हो गया। अब आप उसको छान दीजिए और गरम गरम काढ़े में ही आपको असली हींग मिलानी है। काबुली चना जो होता है ना, बड़ा वाला सफ़ेद वाला काबुली चना, छोले वाला चना, उसकी साइज की उतनी हींग मिलानी है आपको इतने काढ़े में। एक मुट्ठी इमली के पत्ते को जो आपने 2 गिलास पानी में उबाला है, आपको 1 गिलास से थोड़ा ज़्यादा पानी मिलेगा। उसमें आपको 1 काबुली चने के बराबर हींग डालनी है और सेंधा नमक डालना है। ये आँच से उतारने के बाद डालना है। ये आँच से उतारने के बाद आपको डालना है। फिर इसको मिला करके आप पिला दीजिएगा। उनको पिला देंगे तो फेफड़े का पानी पहले तो आप निकलवाएंगे ही। भविष्य में कफ नहीं जमा होगा फेफड़े में, जिसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत आए या और भी परेशानी आती है। चलने फिरने में भी दिक्कत आती है जब फेफड़े में पानी जमा हो जाता है या कफ जमा हो जाता है। जिनको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है और खांसी नहीं रुक रही है, उनके लिए भी ये उपचार सर्वोत्तम है। 3 दिन में खांसी में आराम मिल जाएगा। कफ खत्म हो जाता है। और कफ निकालने का एक और उपाय बता रही हूँ, वो भी घरेलू है। आप जावित्री का एक फूल चाहे चाय में उबाल के पिलाइए, चाहे काली चाय में, चाहे दूध वाली चाय में, किसी भी चाय में जावित्री का एक फूल उबाल के पिलाइए। दिन भर में आप 2 फूल पिला सकते हैं। ये भी कफ को निकाल देता है शरीर से बाहर। कफ निकलने का मार्ग 3-4 है। या तो आपको खांसी आएगी, या नाक से पानी गिरेगा, या मल के रास्ते निकल जाएगा। जब कफ निकल जाएगा तो फेफड़े हल्के हो जाएंगे, खांसी का जोर भी कम हो जाएगा, बलगम नहीं निकलेगा और फेफड़े थोड़ा स्वस्थ महसूस करेंगे। श्याम भाई, आप ये दोनों ही उपचार कर सकते हैं। इमली वाला सिर्फ 3 दिन करना है। उसके बाद जावित्री आप पिला सकते हैं। जावित्री पिलाने की सीमा भी बहुत ज़्यादा तो नहीं, 10-12 दिन बस आप, उनके फेफड़े रिपेयर हो जाएंगे। और अभी इमीडिएट अगर